हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा अपने कुछ विचार खांसी से जुड़ी हुई चीज़ों के बारे में। खांसी एक इम्पॉर्टेंट बीमारी का लक्षण है जो अक्सर आप देखते होंगे। लोग एटलीस्ट हमारे इंडिया के सेटअप में काफ़ी लोग खांसते रहते हैं। रोड पे जाइए, चाहे मार्केट में जाइए, चाहे ट्रांसपोर्ट में जाइए, काफ़ी लोग खांसते रहते हैं। आपको लगता होगा भाई क्यों खांस रहे हैं, क्या मैं भी कभी खांस सकता हूँ, और अगर मैं खांसूंगा तो उसका कारण क्या होगा, एग्जैक्टली खांसी है क्या, आती क्यों है, इसका परमानेंट कोई इलाज है या नहीं है। तो दोस्तों, खांसी अपने खांसी को आपको जब भी जज करना हो तो उसको सोचिए भाई कितने दिनों से आ रही है। एक दिन से आ रही है कि एक घंटे से आ रही है कि 2 दिन से आ रही है कि 4 दिन से आ रही है कि महीने भर से आ रही है कि साल भर थोड़ी आती रहती है। आप खांसी की सीवियरिटी से ही उसके उसकी सीवियरिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और साथ में खांसी जो होता है उसके साथ साथ अगर कुछ लक्षण आ रहे हैं, जैसे कि आपको बुखार हो रखा है, आपको जुकाम है, या आपको सांस फूल रही है, आपको चेस्ट पेन है, आपके स्पुटम मतलब कि बलगम आ रहा है, बलगम में आपका खून आ रहा है या क्या आ रहा है, तो ये सारी चीज़ आपको देखना पड़ता है, समझना पड़ता है। या साथ में अन्य कोई बीमारियाँ लगी हुई हैं उसके साथ खांसी आ रहा है। अगर हार्ट की बीमारी होती है, हार्ट की बीमारी में भी कई बार खांसी आता है। गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ होता है, यहाँ पे पेट की बीमारी हो जाती है, उसके साथ खांसी आता है ना। इस तरीके से कई बार कुछ दवाएं दी जाती हैं, हमारे ये बीपी के लिए कई लोगों को दवा दी जाती है, एस इनहिबिटर होता है, उस दवा के साथ कई बार खांसी होने लगता है। तो चेक करना पड़ता है भाई इंसान को है क्या एग्जैक्टली खांसी के जो चीज़ें हैं वो सिर्फ सांस से जुड़ी हुई है या अन्य सिस्टम से जुड़ा हुआ है। लेकिन चलिए, खांसी का क्योंकि मुख्यतः सांस से ही लेना देना है, तो हम इस वीडियो में मुख्यतः सांस के बारे में बात करेंगे। तो भाई जब भी आप सांस लेते हैं तो आप जैसे सांस आपका ऑब्वियसली एंट्री तो नोज से ही होगी, तो सांस बाहर से जो आ रही है हवा जो है ना, उस हवा को तीन प्रॉपर्टी होनी चाहिए। जब भी कभी इस नोज से पास करके फेरिंग्स में जाए तो उस हवा की तीन प्रॉपर्टी होनी चाहिए ताकि वो अंदर के सिस्टम को इरिटेट ना करे। क्या है तीन प्रॉपर्टी आपकी हैं कि एक तो वो वेट रहना चाहिए, थोड़ा सा गीला होना चाहिए। दूसरा मतलब मॉइस्ट कहते हैं, एक्चुअली वेट नहीं, मॉइस्ट हो गया। दूसरा मतलब वो ड्राई नहीं होना चाहिए। मान लीजिए बाहर की हवा ड्राई हो रखी है, या अन्य किसी रीज़न से, मान लीजिए अन्य किसी रीज़न दूसरा आपका क्या हो सकता है जिसकी वजह से ड्राइनेस बढ़ जाएगी। ये जो आपका नाक होता है ना, इसके अंदर आपका म्यूकस रिलीज़ करता है, ये म्यूकस। और वो म्यूकस जो होता है कई बार ड्राई एयर को मॉइस्ट करता है। तो मान लीजिए वो म्यूकस रिलीज़ करने में उतना कामयाब नहीं हो पाया कि उसके अंदर का जो एयर है ना, जो एपिथेलियम है, इसके अंदर जो स्किन होती है ना, स्किन जो होती है आपका रिलीज़ करती है म्यूकस। तो मान लीजिए उस स्किन में कुछ प्रॉब्लम आ जाए, कोई बीमारी लग जाए, बीमारी लग जाए, तो बीमारी कई बार उसमें कुछ लग जाती हैं, एकदम उसमें याद नहीं आ रहा भाई कौन सी बीमारियाँ हैं। लेकिन ठीक है, मान लीजिए ये जो नोज़ है आपका, ये चीज़ों को, उस म्यूकस को रिलीज़ नहीं कर पा रहा है, तब जाके आपका जो ड्राई एयर है वो अंदर जाके इरिटेट करेगा, आपको खांसी होगी। दूसरा आपका जो होता है भाई कि ये म्यूकस जो होता है ये आपका बाहर के पोल्यूटेंट्स को रोकता है। क्या क्या पोल्यूटेंट्स होते हैं बाहर, बहुत सारे पोल्यूटेंट्स हैं भाई। अब देखिए डस्ट है, जर्म है, कोई आदमी स्मोकिंग कर रहा है, आप कहीं इंडस्ट्रियल प्लेस में हैं, कितना सारा पोल्यूशन होता है। अब वो सारा पोल्यूशन अगर आपका मॉइस्ट जो मॉइस्ट प्रोडक्ट है नाक का, अगर उसको रोके नहीं और सीधे सीधे वो अंदर घुस जाए, तो सोचिए कितना अधिक बीमारी हम सबको लग जाए। लेकिन आपके, क्योंकि हमारा शरीर हमारी रक्षा करता है, तो नाक जो नोज़ है उसके अंदर के म्यूकस एक्चुअली हमारे प्रोटेक्शन के लिए बना हुआ है, हमारे नुकसान के लिए नहीं बना है। लेकिन हाँ, मान लीजिए बाहर से आपको वायरल इन्फेक्शन, बहुत सारा वायरस आए और यहाँ पे नोज़ल एरिया में कुछ ज़्यादा इन्फेक्शन लग जाए कि भाई आपका जो नज़ल एरिया है जब उस वायरस से लड़ने में नाकामयाब हो जाए, या आपको थोड़ी सी एलर्जी इसकी हो, डस्ट बहुत ज़्यादा पड़ जाए। कई बार लोगों को साइनसाइटिस होता है, यहाँ पे साइनस जैसे जगह होती हैं अपने पूरे एरिया में। साइनस आपका मतलब समझिए कैनाल टाइप होता है, जगह सी होती है, थोड़े गड्ढे टाइप होते हैं, अंदर एरी सैक होता है, उसमें हवा भरी होती है। मान लीजिए उसमें इन्फ्लेमेशन मतलब कि उसके अंदर भी एक बीमारी लग जाए। इन्फ्लेमेशन मतलब अपने आप में तो खैर होता है जलना। लेकिन चलिए कह देते हैं इस बार वीडियो के लिए भाई बीमारी है, तो उसमें बीमारी लग जाए तो उसकी बीमारी मतलब फैल के आपकी नाक तक पहुंच जाए, तो इस एरिया को प्रभावित कर दे, आपको कई बार देखिए प्रभावित कर दे। हाँ, तो इन सब से होता क्या है, फिर आपकी जो नाक जो होती है ना बहने लगती है। क्योंकि इन सब को जब प्रभावित पड़ता है तो नाक जो होती है सोचती है कि भाई ढेर ज़्यादा जो म्यूकस निकल रहा है उसको ज़्यादा रिलीज़ करे, जितना ज़्यादा रिलीज़ करेगी उतना ज़्यादा वो जो जर्म्स हैं, कीटाणु, उनको भगा देगी। लेकिन ज़्यादा रिलीज़ करने के लिए वो थिक म्यूकस की बजाय थिन म्यूकस को रिलीज़ करती है, पतले म्यूकस को ज़्यादा मात्रा में। उसी को आप बोलते हैं भाई नाक बह रही है, रैनोरिया बोलते हैं। तो कई बार उस नाक को, कई बार लोग जो होते हैं ना, वो मान लीजिए बच्चे होते हैं या फिर हम लोग भी कई बार होते हैं, एडल्ट होते हैं, उसको swallow कर लेते हैं, घोट सा लेते हैं। तो कई बार बीमारी उस घोटने की वजह से बढ़ जाती है। अगर आपको क्रॉनिक खांसी आ रही है, महीनों तक आती है, कई बार आती है, तो कई बार सोचिएगा कहीं आप ये काम तो नहीं करते, ये प्रक्रिया तो नहीं करते। कई बार ऐसा तो नहीं कि हम नाक बहुत बहती है आप उसको घोट लेते हैं, या कोई बच्चा ऐसे घोट लेता है। कई बार इसलिए उसको अधिक खांसी आती है। इसको पोस्ट नेजल ड्रिप ऐसे बोलते हैं, टर्म होता है मेडिकल। तो दो क्वालिटी हो गई, एक आपका ड्राई, मतलब कि ड्राई नहीं होना चाहिए भाई, मॉइस्ट होना चाहिए, मॉइस्ट होना चाहिए। दूसरा आपका है
कि आपका पोल्यूटेंट से फ्री होना चाहिए, है ना। तो ये दो क्वालिटी जो होती है आपका जो नेज़ल एपिथेलियम जो नाक होता है ना, इसको मिक्सचर करता है कि दो चीज़ इसको ज़रूर मिले कि और तीसरा आपका जो होता है वो होता है आपका वार्मथ बढ़ाता है, उसकी गर्मी बढ़ाता है, बहुत ज़रूरी है भाई। बाहर का जो ठंडा एयर है ना अंदर जाएगा तो उसको इरिटेट करता है। सिस्टम इस तरह बना हुआ है कि ठंडे एयर को बर्दाश्त नहीं करता, बल्कि थोड़ा सा वार्म रहे उसको बर्दाश्त कर लेता है। उस चीज़ को वार्म करने के लिए भी जो पूरा जो कॉन्स्ट्रिक्टेड एरिया है, छोटा सा एरिया है, उस ठंडी हवा को वार्म कर देता है। साथ में जो म्यूकस होता है वो भी उसके अंदर प्रॉपर्टी होती है कि जो थोड़ा सा टेम्परेचर लिया होता है बॉडी का, वो थोड़ा सा कोल्ड एयर को वार्म कर देता है। तो मान लीजिए आपका जब ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो कई बार कॉमन कोल्ड जो होता है वो ठंड में कई बार होता है ना, या ठंड से कई बार जुकाम होता है, खांसी होती है। क्यों होती है? क्योंकि वो जो कोल्ड एयर होता है ना वो इतना अधिक ठंडा होता है कि नाक का जो म्यूकस है वो उसको वार्म करने में नाकामयाब होता है। तो इसीलिए वो अंदर जाके इरिटेट करता है, खांसी करता है, और जो म्यूकस है उस चीज़ को वार्म करने के लिए अपनी मात्रा बढ़ाता है, ज़्यादा रिलीज़ होता है अगेन पतले करके। तो मतलब नाक भी बहती है, इसलिए बहती है कि भाई उसको वार्म कर सके, उसको गर्म कर सके, और बहती रहती है। आप सांस लेते रहते हैं, अंदर इरिटेट होता है, आप खांसी भी करते हैं, जुकाम भी करते हैं। तो पॉइंट ये है कि अगर आपको खांसी के साथ जुकाम आ रहा है तो मेक श्योर करिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप बहुत ठंडे एरिया में रह रहे हैं, अधिक ठंडा पड़ गया, तो ऑब्वियसली उससे थोड़ा दूर हटिए और गर्मी लाइए, गर्म एनवायरमेंट में रहिए। अगर आप बाहर इरिटेंट बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, डस्ट पार्टिकल्स हैं, जर्म्स हैं, स्मोकिंग करता है कोई व्यक्ति परिवार में, घर में या ऑफिस में, आप उसके साथ रहते हैं, आप बगल में रहते हैं, थोड़ा दूर रहिए। खुद भी स्मोकिंग थोड़ी कम करिए। स्मोकिंग तो इन जनरल बहुत डेंजरस है पूरे के पूरे रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, और सांस की बीमारी लगाने के लिए। इसके बाद खांसी में आप नोटिस करते हैं कि कहीं प्रॉब्लम पूरे उस सिस्टम में तो नहीं जिसके थ्रू हवा जा रही है। हवा किसके थ्रू जा रही है? नाक के बाद जाती है फेरिंग्स में, फेरिंग्स के बाद फेरिंग्स यहाँ पे होता है, ये जो मुंह है आपका ना, तो मुंह को नीचे तो आपका होता है ओरोफेरिंग्स, मुंह का खाने का, और ऊपर आपका होता है नेज़ोफेरिंग्स, मतलब कि नाक नेज़ल सिस्टम से जुड़ा हुआ फेरिंग्स, जो ऊपर का रीजन थोड़ा होता है। तो हवा ऑब्वियसली नाक से यहाँ जाएगी तो फिर फेरिंग्स में जाएगी, ऊपर फेरिंग्स से घुस के जाएगी यहाँ लैरिंग्स में, इधर एरिया लैरिंग्स। तो समझिए फेरिंग्स के बाद लैरिंग्स, इसके पीछे विंड पाइप फूड पाइप होता है या विंड पाइप होता है? फूड पाइप, विंड पाइप से होते होते फिर नीचे आपका जाएगी, उस पर ब्रोंकस में जाती है, बड़ा मतलब अब ये ट्रैकिया है, ट्रैकिया के नीचे ब्रोंकस जाती है, दो ब्रोंकस होते हैं, राइट एंड लेफ्ट ब्रोंकस होते हैं, वहाँ जाती है। तो ब्रोंकस जो होता है ऐसे पतला सा ट्रैक्ट होता है, उसके अंदर अगेन बहुत सारा एपिथेलियम लगा होता है, स्किन होती है, और उस स्किन के ऊपर मतलब ये मॉइस्चर होता है, मॉइस्ट होता है, वहाँ से हवा पास करती है। हवा पास करते करते ब्रोंकस से टूट के ब्रोंकियोल, पतले पतले, मतलब समझिए बड़ी ब्रांच पतली फिर बढ़ती है छोटे छोटे ब्रांचेस में, जैसे पेड़ होता है। बाद में वो सारी ब्रांचेस टूट जाती हैं एक बड़े से एयर सैक में, बड़ा सा एयर सैक, जो लंग का सबसे बड़ा एरिया होता है आपका, वो पूरा एयर सैक लिया होता है। और इस एयर सैक की सबसे लंग जो है, लंग के अंदर बहुत सारे एयर सैक होते हैं, उनको बोलते हैं एल्वेओलाई। इन एल्वेओलाई की सबसे बड़ी प्रॉपर्टी होती है कि ये पाउच जैसे होते हैं, पाउच जैसे छोटे छोटे पाउच होते हैं। अब मान लीजिए पूरा लंग ऐसे प्लेन हो जाए ना, तो ठीक है, आप बहुत ज़्यादा वॉल्यूम ऑफ एयर मैनेज तो कर लेंगे, लेकिन उतना नहीं कर पाएंगे जितना एल्वेओलाई कर लेते हैं। जो एल्वेओलाई होते हैं ये आपके मतलब समझिए राउंड राउंड गोल गोल ऐसे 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 होते हैं। और समझिए कोई चीज़ स्ट्रेट है, अगर वहाँ से जितना एयर एक्सचेंज हो जाएगा तो उससे कहीं ज़्यादा आपका एक्सचेंज हो जाएगा। मान लीजिए कोई चीज़ राउंडेड है, पाउच टाइप की है ना, तो एल्वेओलाई जो होते हैं उस पाउच के एरिया टाइप में होते हैं, वहाँ से आपका एयर एक्सचेंज होता है। तो अगर आपको खांसी जब भी होनी होती है, समझिए इस पूरे सिस्टम में कहीं भी कोई चीज़ इरिटेट हो रही है, कोई इन्फेक्शन लग रहा है, ये कोई भी उसमें मांस जमा हो जा रहा है, कोई भी चीज़ ट्यूमर जैसे जमा हो गई है, कुछ और हो गया, वो उसको बीमारी लगा सकता है। तो इसी तरीके से बीमारियाँ सोचते रहिए, जितनी आप सुन रखी हैं, जितने समझ रखे हैं, आपको समझ में आने लग जाएगा भाई खांसी क्यों हो रही है। मान लीजिए लंग होता है, तो लंग में सबसे नीचे वाला एरिया जो होता है, जो एयर जो होता है, सैक होता है, अगर उसमें मान लीजिए कोई बीमारी लगती है, उसको बोलते हैं निमोनिया हो जाता है। निमोनिया में खांसी होती है। टीबी आपका हो सकता है लंग में, उसमें खांसी हो सकती है। ऊपर आपका ब्रोंकस जो होता है, ब्रोंकाइटिस कई लोगों को लगता है, उसमें खांसी हो सकती है ना। ब्रोंकिएक्टेसिस जैसी भी बीमारी होती है, अस्थमा लग जाता है, ब्रोंकस की बीमारी होती है, अगेन ब्रोंकस और ब्रोंकियोल की, उसमें आपको खांसी होती है। ऊपर आपका होता है, जैसे ऊपर आपका जो लैरिंग्स जो है, किसी को लैरिंजाइटिस हो गया, ऐसे हो गया, बीमारी लगती हैं, है ना। या ऊपर आपका सबसे मेन आपका भाई यहाँ मैंने आपको बताया रेनोरिया हो सकता है, अगर ऊपर वायरल इन्फेक्शन लग रहा है, जो वायरल आपको फैलता है, जैसे आजकल आपका कोरोना वायरस फैला हुआ है, उसमें तमाम बार बताया जाता है भाई इसमें लक्षण होते हैं आपके, खांसी जुकाम के लक्षण डेफिनेटली आते हैं। फ्लू हो गया, कॉमन कोल्ड हो गया, इन सब में होता है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन आपका लगता है, अगेन इसके तमाम कारण होते हैं भाई। इसमें वायरस होता है, बैक्टीरिया होता है, फंगस होता है, 3 कारण होते हैं। उसमें तमाम वैरायटी होती है, फिर तमाम तरह तरह के बैक्टीरिया हैं, तरह तरह के वायरस हैं, तरह तरह के आपके फंगस होते हैं जो उसके बीमारी को लगाते हैं।
अब उसमें साथ में अगर मान लीजिए आपके बलगम आ रहा है, उस बलगम की जांच में पता चलता है भाई किस तरह का बैक्टीरिया है या किस तरह का फंगस है ना। और वायरल वायरल का जो आपका बीमारी लगता है उसका अक्सर ट्रीटमेंट इतना प्रॉपर नहीं होता जितना बैक्टीरियल का हो सकता है। बैक्टीरियल का ट्रीटमेंट के लिए आप एंटीबायोटिक दे सकते हैं, वायरल के लिए अगेन आपको बस सिम्टोमेटिक मैनेजमेंट करना पड़ता है, जैसे लक्षण जो आ रहे हैं उसको मैनेज कीजिए, सही हो जाता है वायरल। फंगस को देने के लिए आप एंटी फंगल दे सकते हैं। इसके अलावा आपको अगर सच में सही रखना है तो अगेन तमाम दवाइयाँ और होती है। मान लीजिए अस्थमा के पेशेंट को आप उसको ब्रोंकोडायलेटर देते हैं, उसको जो पूरा मेडिसिन जो सिस्टम होता है और बाकी आप ऑक्सीजन दे सकते हैं। मान लीजिए किसी की बहुत ज़्यादा सांस फूल रही है, ब्रोंकाइटिस से सांस फूल रही है, उसको दे सकते हैं। किसी को निमोनिया हो रखा है तो उसका अलग से उसका ट्रीटमेंट करना पड़ता है, एंटीबायोटिक दी जाती है, अगेन ऑक्सीजन का मैनेजमेंट किया जाता है। किसी को टीबी हो रखा है उसको तो पूरा भाई ट्रीटमेंट होता है 6 मंथ का, कवर करना भी चाहिए, कभी भी बीच में मत रुकिए, है ना। इस तरह का ट्रीटमेंट होते हैं। बाकी आपको जब भी कभी नॉर्मल खांसी हो रखी है तो आप मेक श्योर कीजिए कि जो मैंने आपको 3 फैक्टर बताया, अगर ठंडे माहौल में उससे थोड़ा दूर रहिए, किसी भी इरिटेंट पोल्यूटेंट को रिकॉग्नाइज़ कीजिए, उससे दूर रहिए, और अपनी इम्यूनिटी को थोड़ी अच्छी रखिए, है ना। थोड़ा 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 रनिंग कीजिए, थोड़ा सा अच्छा खाना खाइए, अच्छे इन्वायरमेंट में रहिए, अच्छे थॉट प्रोसेस के साथ साथ रहिए, आपकी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी। अपना स्ट्रेस इतना अधिक मत लीजिए कि आपकी इम्यूनिटी डाउन हो जाए। वीक इम्यूनिटी में ही आपको चांसेस बढ़ते हैं। बाकी अगर आपको अगर कोई अन्य बीमारी साथ में हो रखी है तो भाई ऑब्वियसली आपकी इम्यूनिटी डाउन जाएगी, उसके साथ साथ खांसी लगने के चांस अधिक होते हैं। तो खास ख्याल रखिए उस समय कि आपकी मतलब उसको भी मैनेज करते रहिए बीमारियों को। और कई लोग आप देखते होंगे उनको जब खांसी होती है तो वो आपका थोड़ी स्टीमिंग सी करते हैं ऊपर एरिया की, मतलब आपका मान लीजिए भाप, पानी को बॉईल कर लेते हैं, भाप बनता है, फिर उसमें जाते हैं, तौलिया ऐसे लपेट के तौलिया ऊपर कर लेते हैं, फिर भाप को सूंघते हैं, वापस आते हैं। हाँ, इससे आराम मिलता है। क्यों आराम मिलता है? अगेन जैसे मैंने आपको बताया, हवा जो होती है उसको मॉइस्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो मॉइस्ट नहीं होगी तो पूरे एयर पाइप के थ्रू, इन सब के थ्रू पास नहीं कर पाएगी, या पास करने में इरिटेट करेगी। तो उसको मॉइस्ट करने के लिए कई बार आप स्टीम बाथ के लीजिए, ऐसे स्टीम बाथ जो होता है वहाँ पे लेते हैं, उसमें अंदर जाता है, फ़ायदा करता है आपको, बिल्कुल फ़ायदा करता है। और कई लोग होते हैं वो क्या करते हैं, आपका कुछ नेज़ल क्लीनिंग करते हैं यहाँ से, आपका मान लीजिए आई थिंक कुछ ऐसा होता है कि 8 ग्लास वाटर लीजिए, उसमें आप 1 स्पून उसमें मिला दीजिए नमक, और उसको थोड़ा सा बॉईल कर लीजिए, और बाद में उस फिर एक कपड़ा लीजिए, उस कपड़े को उसमें सोक कर लीजिए, उसमें भिगो लीजिए, फिर उस कपड़े को लेके नाक पे लेके आइए, फिर सूंघिए, ऐसे सूंघिए, तो अंदर जाके पूरा एक इफेक्ट क्रिएट करता है, इसमें मॉइस्ट करता है थोड़ा सा, चीज़ एयर को मॉइस्ट करके फिर वो उसको मिक्सचर करता है कि अंदर जाके इरिटेट नहीं करेगा। ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है ना। और बाकी आपकी दवाएं जो होती हैं उसमें दवा में जो कफ सिरप होता है, उस कफ सिरप में मेक श्योर करिए कि भाई प्रॉपर चीज़ें हों, बहुत ज़्यादा महंगा कफ सिरप भी ज़रूरी नहीं होता है, और एक बार लीजिए उसको प्रॉपर कोर्स कीजिए। और इसमें जो आपको कुछ दवाएँ आती हैं उसमें एंटी हिस्टामिन होता है आपका, कुछ आपका ब्रोंकोडायलेटर्स होते हैं, आपका एक्सपेक्टोरेंट होते हैं, और आपका कुछ स्टेरॉइड भी कई भी लोगों को दिया जाता है। मेक श्योर करिए आपको स्टेरॉइड बहुत ज़्यादा न लेना पड़े। अगर आपको कोई डॉक्टर रेकमेंड कर रहा है या यूँ ही जाके आप जाते हैं आपको स्टोर वाला स्टेरॉइड दे देता है, मेक श्योर करिए इसको इतना अधिक मत लीजिए। कोडिन कई बार इफेक्टिव होता है, लेकिन अगेन बहुत ज़्यादा कोडिन का प्रभाव ठीक नहीं होता है। उसके अंदर जो केमिकल है उस केमिकल की प्रॉपर स्टडी कीजिए, समझिए उसमें एग्जैक्टली है क्या, ऐसा करके आप प्रॉपर दवा अपनी ले सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे तो काफ़ी कुछ है भाई खांसी बताने के लिए, समझने के लिए, पर आई होप कि आपको कुछ बेसिक जानकारी मिली हो। बाकी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं कि आपको कुछ भी अन्य चीज़ जानना है या अन्य कोई टॉपिक जानना है। और ठीक है दोस्तों, बाकी इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वेट कीजिए मेरे नेक्स्ट वीडियो का। थैंक यू।